ನನ್ನ ಚಾರಿತ್ರ ಮೋಹ. ಚಾರಿತ್ರ ಮೋಹ ಅಂದರೆ ರಾಗದ್ವೇಷ. ರಾಗದ್ವೇಷ ಚಾರಿತ್ರ ಮೋಹ. ದರ್ಶನ್ ಮೋಹ ಬೇಜ್ ಪರ್ ಹೇ. ಹರ ಜೀವೋ ಕಿ ಭೀತರ ಏ ಕಾಮ ಚಲ ರಹಾ ಔರ್ ಏ ದೋ ಚೀಜ್ ಜಹಾಂ ತಕ್ ರಹೇಗೆ ತಹಾಂ ತಕ್ ಉಪದೇಶ ಪ್ರಾಪ್ತ ಹೋನಾ ಕಠಿಣ ಹೈ. ಇಸ್ಲೇ ಶ್ರವಣ ದುರ್ಲಭ ಹೈ. ಇಸ್ಲೇ ಮನುಷ್ಯತ್ವ ಪ್ರಾಪ್ತ ಹೋತಾ ಹೈ ತೋ ಶ್ರವಣ ಸುಲಭ ಹೋತಾ ಹೈ. ಓ ಶ್ರವಣ ಸುಲಭ ಹೋ ಗಯಾ ತೋ ಶ್ರದ್ಧಾ ಸುಲಭ ಹೋ ಜಾತಿ. ಕ್ಯೂ ಉಪದೇಶ ಕೋ ಪ್ರಾಪ್ತ ಕರ್ ಲಿಯಾ. ಉಪದೇಶ ಪ್ರಾಪ್ತ ಕರ್ನಾ ಮೀನಿಂಗ್ ಗ್ರಹಣ ಕಿಯಾ. ಗ್ರಹಣ ಕಿಯಾ ಮೀನಿಂಗ್ ಪ್ರಾಕ್ಟಿಕಲ್ ಮೇ ಗಾ. ಉಪದೇಶ ಕೆ ಅನುರೂಪ ವ್ಯಕ್ತಿ ವರ್ತಮಾನ ಮೇ ಪ್ರಾಕ್ಟಿಕಲ್ ಏ ಪ್ರಾಕ್ಟಿಕಲ್ ಜಿಸ್ಕಾ ಹೋತಾ ಹೈ ಓ ವ್ಯಕ್ತಿ ಕೋ ಏ ಕಾಮ ಹೋತಾ ಹೈ ಲೇಕಿನ್ ಓ ಪ್ರತಿಬಂಧ ಓ ರುಕಾವಟ್ ಬಹುತ್ ಬಡಿ ರುಕಾವಟ್ ಹೈ. ಏ ದೋ ಚೀಜೋ ಸೇ ಅಪ್ನಿ ಭೀತರ ಮೇ ಅಪ್ನೆ ಕೋ ಪ್ರವೇಶ ನಹೀಂ ಹೋನೆ ಕಾ ಕಾರಣ ಮೇನ್ ಏ ದೋ ದರ್ಶನ್ ಮೋ ಚಾರಿತ್ರ ಮೋ. ಛಛನ್ ಮೀನಿಂಗ್ ದರ್ಶನ್ ಮೋ. ಪ್ರತಿಬಂಧ ಮೀನಿಂಗ್ ಚಾರಿತ್ರ ಮೋ. ಚಾರಿತ್ರ ಮೋಹ ಅಂದರೆ ರಾಗದ್ವೇಷ. ಈ ರಾಗದ್ವೇಷ ಕ್ಯೂ ಚಲ್ತಾ ಹೈ. ನಿಮಿತ್ ಹೋ ಕಿ ನೋ ಹೋ ಕೋಯ್ ಬಿ ಕ್ಷೇತ್ರ ಹೋ ಕೋಯ್ ಬಿ ಜೀವ ಹೋ ಕೋಯ್ ಬಿ ಗತಿ ಜಾತಿ ಮೇ ಹೋ ನಿಗೋದ ಕಾ ಜೀವ ಹೋ ಕೆ ಸರ್ವಾಸಿದ್ಧ ವಿಮಾನ ಕಾ ಕೆ ಸಾತ್ಮಿ ನರಕ ಕಾ ನಾರ ಕೆ ಹೋ ಸಭಿ ಜೀವೋ ಮೇ ರಾಗದ್ವೇಷ. ರಾಗದ್ವೇಷ ಸೇ ಮುಕ್ತ ಹೋನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ವ್ಯಕ್ತಿ ಕೋ ವರ್ತಮಾನ ಮೇ ಕಾಮ ಕರ್ನಾ. ವರ್ತಮಾನ ಜೋ ಜಿಯೇಗಾ ತೋ ಏ ಸಬ್ ಕ್ಯೂ ರಾಗದ್ವೇಷ ಕಿ ಟೂಟ್ ಜಾಯೇಗಿ ತಬಿ ಕಾಮ ಹೋಗಾ. ವೋ ಪ್ರತಿಬಂಧ ಹಟ್ ಜಾ. ಉಪದೇಶ ಕೋ ಪ್ರಾಪ್ತ ಕರ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ಪ್ರಾಪ್ತ ಹೋನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ಪಾತ್ರ ಹೋನಾ ಹೈ. ಪಾತ್ರ ಹೋನಾ. ಈ ಪಾತ್ರ ಹೋನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ವ್ಯಕ್ತಿ ಕೋ ಈ ಪ್ರತಿಬಂಧ ಜಾಂ ತಕ್ ನೀ ಹಟೇಗಾ ತಾಂ ತಕ್ ಪಾತ್ರ ನೀ ಹೋಗಾ. ಅವ್ರ ಪಾತ್ರ ನೀ ಹೋಗಾ ತಾಂ ತಕ್ ಉಸ್ಮೇ ವಸ್ತು ಕೇಸೆ ರಹೇಗಿ. ಕೋಯ್ ಬಿ ಪದಾರ್ಥ ಖಾದ್ಯ ಬನಾನಾ ಹೋ ತೋ ವ್ಯಕ್ತಿ ಕೋ ಪಾತ್ರ ಹೋನಾ. ಕೋಯ್ ಬಿ ಚೀಜ ಬನಾ ಪಾತ್ರ ಕೆ ಬಿನಾ. ಔರ್ ಉಸ್ಮೇ ಏಕ್ ಪಾತ್ರ ನೀ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಹೋತಾ ಸಭಿ ಕಾ. ಏಸಾ ಕ್ಯೂ ಏಕ್ ನಿಕಾಲ್ ಕರ್ ದೂಸರಾ ಉಸ್ಮೇ ನೀ ಹೋತಾ ಹೈ. ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಪಾತ್ರ ಹರ್ ಚೀಜೋ ಕೋ ಬನಾನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ಪಾತ್ರ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಹೈ. ಏ ಕ್ಯಾ ಸಜೆಸ್ಟ್ ಕರ್ತಾ ಪಾತ್ರ ಕಿ ವಿಶೇಷತಾ ದಿಖಾತಾ. ಓ ಪಾತ್ರ ಮೇ ಓ ಚೀಜ ಠೀಕ್ ಹೋಗಿ. ದೂಸರಾ ಪಾತ್ರ ಮೇ ಬನಾಯೇಗಾ ತೋ ಚೀಜ ಜೇಸಿ ಹೋನಾ ಚಾಹಿಯೇ ಏಸಿ ನಹೀಂ ಹೋಗಾ. ತೋ ಜೋ ಅಪ್ನೆ ಕೋ ಸ್ವಾದ ಅಪ್ನೆ ಕೋ ಜೋ ಸ್ವಾದ ಕಾ ಅನುಭವ ಕರ್ನಾ ಹೋ ತೋ ಓ ಪಾತ್ರ ಇತನಾ ಠೀಕ್ ಹೋನಾ. ತೋ ಠೀಕ್ ಪಾತ್ರ ಹೋಗಾ ತೋ ಹೀ ಕಾಮ ಅಪ್ನಾ ಹೋಗಾ. ಔರ್ ಠೀಕ್ ಪಾತ್ರ ನಹೀಂ ಹೋಗಾ ತೋ ಕಾಮ ಅಪ್ನಾ ನಹೀಂ ಹೋ ಸಕ್ತಾ. ಅಪ್ನಾ ಕಾಮ ಅಪ್ನಾ ನಿಧಿ ಕಾಮ ಕರ್ನಾ ಹೋ ತೋ ಈ ಪಾತ್ರ ಕೋ ಹಮಕೋ ಏ ಪಾತ್ರ ಏ ಪಾತ್ರ ಕ್ಯಾ ಏ ಪಾತ್ರ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಮನುಷ್ಯತ್ವ ಪಾತ್ರ ಹೈ ಬೋಧಿ ಕಾ ಪಾತ್ರ ಸಮ್ಯಕ್ ರತ್ನತ್ರಯ ಕಾ ಪಾತ್ರ ಏ ಪಾತ್ರ ಜೋ ಠೀಕ್ ಹೋ ಗಯಾ. ಏನೇ ಮೀನಿಂಗ್ ಮೇ ಶರೀರ ಬೋಲ್ತಾ ಶರೀರ ನೀ ಸಮಜ್ನಾ. ಹಾಂ ಶರೀರ ತೋ ಅರಬೋ ಕಿ ಸಂಖ್ಯಾ ಮೇ ಮನುಷ್ಯ ಮನುಷ್ಯತ್ವ ಜಿಸ್ಕೋ ಪ್ರಾಪ್ತ ಹೋ ಗಯಾ ಓ ಪಾತ್ರ ಹೋ ಗಯಾ. ಓ ಪ್ರಾಪ್ತ ಹೋ ಗಯಾ ತೋ ಉಪದೇಶ ಶ್ರವಣ ಅನೇ ಉಪದೇಶ ಉಪದೇಶ ಸದ್ಗುರು ನೋ ಪಾಮವೋ ಟಾಯಿ ಸ್ವಚ್ಛಂದನೆ ಪ್ರತಿಬಂಧ ತಬಿ ಉಪದೇಶ ಸಮ್ಯಕ್ ಪರಿಣಾಮನ್ ಹೋತಾ ಹೈ. ವ್ಯಕ್ತಿ ಕಾ ಜಬ್ ಪಾತ್ರ ಯೋಗ್ಯ ಹೋತಾ ಹೈ ತೋ ಈ ಪಾತ್ರ ಮೇ ಓ ವಸ್ತು ಸಮ್ಯಕ್ ಹೋತಿ ಹೈ. ಬಾರಿಶ್ ಕಿ ಮೌಸಮ್ ಹೋತಿ ಹೈ ಸ್ವಾತಿ ನಕ್ಷತ್ರ ದೀಪಾವಳಿ ಕೆ ತೀನ್ ದಿನ ಕೆ ದೋ ದಿನ ಸ್ವಾತಿ ನಕ್ಷತ್ರ ಹೋತಾ ಹೈ. ಭಗವಾನ್ ಮಹಾವೀರ ಕಾ ಕಲ್ಯಾಣಿಕ ಸ್ವಾತಿ ನಕ್ಷತ್ರ ಮೇ ಹುವಾ ಹೈ. ಈ ಸ್ವಾತಿ ನಕ್ಷತ್ರ ಕಾ ಬಾರಿಶ್ ಬಾರಿಶ್ ತೋ ಹರ ಜಗಾ ಪರ್ ಬರಸ್ತಾ ಹೈ ಸಮುದ್ರ ಮೇ ಭೀ ಬರಸ್ತಾ ಹೈ ಹರ ಜಗಾ ಪರ್ ದೇಖೋ ಲೀಮ್ ಪರ್ ಆಮ ಪರ್ ಕೋಯ್ ಬಿ ಪೇಡ್ ಪತ್ತಾ ಹೋ ವನಸ್ಪತಿ ಕೋಯ್ ಬಿ ಸಭಿಕ್ಕೆ ಪರ್ ಓ ಬಾರಿಶ್ ಬರಸ್ತಿ ಹೈ. ಸ್ವಾತಿ ನಕ್ಷತ್ರ ಕಾ ಪಾನಿ ಅಮೃತ್ ಜೇಸಾ ಹೈ ಅಮೃತ್ ಜೇಸಾ ಓ ಪಾನಿ ಕೊಲ್ಲು ಮಾಛಲಿ ಆತಿ ಹೈ
मछली कितनी, हजारों, एक दो नहीं हजारों क्वालिटी की मछली, मछली मछली है लेकिन पचंद्री है, संगनी संगनी पचंद्री है लेकिन क्वालिटी हजारों क्वालिटी, उसमें कोल्लू मछली होती है। ये मछली बारिश जब बरसती है तब वो मछली वो पानी समुद्र से छलांग लगाकर वो स्वाति नक्षत्र का पानी जितना वो झील लेती है, जितना उसके मुंह में प्रवेश होता है, सब पानी साचा मोती हो जाता है। मोती की परीक्षा कैसे होती है? पानी से। कितना पानीदार मोती है? माला तो कौन लेगा आप? कल्चर मोती हो, कैसा ही मोती जो हो वो, लेकिन जो परीक्षक होता है, मोती की जो परीक्षा करने वाला व्यक्ति होता है, वो उसका पानी, मोती कैसा पानीदार है वो कैसे मालूम होता है? वो पानी जो मछली गटक जाती है, वो एक एक बूंद उसके भीतर में उसके पर कवर चढ़ने लगता है, परिणमन कैसा? पानी मोती, पानी मोती हो जाता, कैसा पात्र? दूसरी कोई मछली ले ले तो उसमें वो मोती नहीं होता, कोल्लू मछली हो तो क्या विशेषता आपके उसके शरीर ऊपर और पीछे की चीज आप देखिए, कभी घूमने को तो जाते हैं बीच पर, कभी देखा है मछली को? कभी रास्ता पर भी आप लोगों ने, वहां तो आपको सुख आती है और द्वेष होता है, तो आपका द्वेष से थोड़ा वो बंद कर देगा, तो आपको द्वेष हुआ देखकर तो आपको नुकसान हुआ, उसके पर दया होना द्वेष नहीं, उसकी ओर दया का भाव रखना कि वो कैसे समझे, वो कैसे काम से बाहर आए। ऐसा मौका मिले तो उसकी बाजू में जाकर बैठ कर, बैठे कोई उसकी बाजू में जाकर बैठ कर उसको, भाई एक जो है कोई काम तुम्हारा है, दूसरा नहीं होता है, चल मेरे साथ, मैं तुमको दूसरा काम सिखाऊं। कभी हुआ? हुआ कभी? हमारी दीक्षा निश्चित हो गई थी मांगरोल में, तो हमारे साथ एक युवान रहता था, तो वो बोला कि आपने बीच पर जाना है, वो 4 किलोमीटर दूर है मांगरोल से फोर्ट। तो मैंने पूछा कि गुरु महाराज को पूछना, तो कि गुरु महाराज जो पूछे तो ना बोलेगा, किसी के घर पर मैं गया था खाना खाने को, वो बोला कि यहाँ से आप चलो, मैंने बोला कि पूछना तो पड़ेगा भाई, तो क्या आपने 1 घंटा में तो आ जाएंगे, कोई मालूम नहीं होगा, मैंने बोला कि ठीक चल गया। वहाँ पर पोर्ट पर देखो माणिकचंद नेमचंद सेठ, जिसके घर से हमारी दीक्षा हुई, ओ सेठ ने वहाँ पोर्ट पर स्कूल बनाया। एक दफा उस सेठ गया था वहाँ पर, तो मछली मारो का लड़का लड़के सब मछली पकड़ता था, उसने देखा कि उसको पढ़ाने में लगा दे तो काम बंद हो जाएगा, कैसा आइडिया? तो पोर्ट पर खुद ने खर्चे से स्कूल बना दिया, और मछली मारी का जो बेटा बेटी होता हो वहाँ पढ़े, वो स्कूल से पढ़कर बहुत बहुत आगे भी चले, बहुत बड़ी डिग्री भी लिया और बहुत लोगों ने उपयोगी हुआ। तो हम गए तो उस समय पर भी एक युवान बंसी डाली थी खड़ा, लकड़ी पकड़ कर खड़ा था, हमारे साथ जो आदमी था ना उसको उसको बुलाया कि तू कर रहा है मछली पकड़ रहा है, हमको मालूम है तुमको भी मालूम है, तो एक तू छोड़ दे तो, को तो हमारी आजीविका है, एक हमारा परंपरा, हमारी परंपरा से हमारी आजीविका है कि तेरी आजीविका का कोई प्रबंध हो जावे तो के छोड़ दो, कैसा है? उसको समझाया, उसको बैठाया, 1 घंटा का काम हमें घूमना तो कुछ नहीं था, देख लिया समुद्र क्या, उस समय पर इतनी कोई देखने की हमारी गहराई नहीं थी, कुतूल बली था कि कैसा है क्या है। तो भाई ने थोड़ा समझाया, मैंने वो बोला भाई के जो हमारे वैरागी है और ये सारा संसार छोड़कर
मुनि जीवन स्वीकारने वाला थोड़ा दिन में, तो वो यहाँ पर आया है और तू तेरे जीवन में एक काम तू छोड़ दे, तुमको सहयोग चाहे तो हम सहयोग करेंगे और तू एक काम छोड़ दे। इतनी 5-15 मिनट आधा घंटा उसके साथ बात हुई। वो देखो वो लोग कितना सरल है, काम है मच्छीमारी का लेकिन कितना सरल है। अनपढ़ लोग ज़्यादा सरल होता है, वो हमारा जात अनुभव है। अनपढ़ लोग बहुत सरल होता है, जो सही बात समझ में आई वो स्वीकार लेता है। पढ़ा लिखा आदमी तर्क उठाता है, तर्क उठाता है, ऐसा तर्क होता है उसके पास इतना कुतर्क, तर्क तो होता है, तर्क का जवाब भी होता है, लेकिन कुतर्क, एक कुतर्क इतना चलाता है कि उस कुतर्क का कभी जवाब किसी से नहीं होता। तो ये बुद्धि और मन पढ़ा लिखा व्यक्ति को परेशान भी करता है, काम भी होता है। बुद्धि जिसकी तीक्ष्ण हो समझने के लिए जरूरी भी है, लेकिन नेगेटिव ऐसा कुतर्क जो उठाएगा तो सचमुच उसका नुकसान ही नुकसान ही नुकसान होगा। लाभ तो तभी होगा और उसको होगा जब लाभ के व्यक्ति जब जागेगा। तो समझ गया आदमी, छोड़ दिया, ऐसे ही छोड़ दिया, पकड़ा था वो छोड़ दिया, ऐसे ही समुद्र में जाना दिया। कैसी वो व्यक्ति, तो एक कोल्लू मछली, वो सातवीं नक्षत्र का पानी, देखो पानी तो बारिश का बहुत होता है, ये नक्षत्र होता है पानी का, आद्रा नक्षत्र, हस्त नक्षत्र, स्वाति नक्षत्र, अमुक नक्षत्र का बारिश होता है। तो वो बारिश जब होता है तो सांप और बिच्छू का उत्पादन बहुत हो जाता है। कैसा, देखो बारिश बारिश है, पानी पानी है, बारिश का पानी में कोई भेद होता है, लेकिन उसके असर नक्षत्रों की असर पानी पर कितनी कितनी असर, क्यों? नक्षत्र आकाश में होता है, पानी बारिश आकाश से आता है, तो ये पानी के साथ नक्षत्रों का क्या रिलेशन है? अपना मन वाणी शरीर के साथ राग द्वेष का क्या रिलेशन है? क्या रिलेशन है? अपना भीतर जो राग द्वेष चल रहा है उसी से अपना मन कैसा हो गया है, कैसा हो गया अपना मन? राग द्वेष उसको टच कर जा रहा है, कर्म का उदय अपना मन को टच कर जा रहा है 24 घंटा उसके पर से। तो वो उसका संपर्क से, मन और राग द्वेष का संपर्क से अपना परिणाम कैसा हो गया है? कैसा है परिणाम? भाव नेगेटिव में ज्यादा जीव क्यों रहता है? ज्यादा से ज्यादा व्यक्ति नेगेटिव विचारों क्यों चलता है? निमित्त बहुत बढ़िया है, सुंदर है, तो भी व्यक्ति के मन में नेगेटिव नेगेटिव चलता है, क्यों? वो मानता भी है कि जरूर नहीं है, तो भी वो विचार ज्यादा से ज्यादा हर व्यक्ति को नेगेटिव नेगेटिव में भूतकाल है। 24 घंटा में व्यक्ति कितने क्षण वर्तमान में जीता है? वर्तमान में जिएगा तो सब का अंत आ जाएगा, अनंत का अंत करने वाली वर्तमान क्षण है, अनंत का अंत, अनंत से चला चल रहा है अनंत काल से, लेकिन एक क्षण में वो सब कट जाता है, संबंध रिलेशन कट हो जाता है। ऐसा है वर्तमान क्षण, वही वर्तमान क्षण में जो हम जिए तो कितना काम होता है। तो ये नक्षत्र के साथ पानी का संबंध है, और यहाँ पर मछली वो पकड़ती जितना बूंद वो साचा मोती हो जाता है। जब समुद्र में भरती आती तो संखला छिपला वो सब किनारे पर आ जाता, मोती क्यों नहीं आता? चकला छिपला रेत सब समुद्र किनारे देखते ना, ढेर का ढेर होता वो आ जाता, वो मोती क्यों नहीं आता? तो समुद्र रत्नाकर है, समुद्र रत्नाकर है, ये जीवन रत्नाकर है, संसार सागर है, उसमें ये जीवन रत्नों प्राप्त हो सकता है। ये जीवन से ऐसा जीवन अपने को मिला है, लेकिन अपने को खोज करना पड़ेगा। खोज करने के बिना वो मोती किनारे कभी नहीं आएगा। मोती ज्यादा से ज्यादा गहराई होती है वहां पर होता है, क्यों? वो कोल्लू मछली
वहां पर ही उसका जीवन समाप्त होता। जीवन समाप्त होने के बाद वो मोती बाहर आता, उसके पहला मोती बाहर नहीं आता। और वो वहां पर नीचे गहराई में, समुद्र की गहराई जहाँ होती वहां वो रहती। तो कैसे उसको मालूम हो जाता कि साथी नक्षत्र चल रहा है और बाहर आई और पानी पकड़ लिया तो ऐसे ऐसे साचा मोती हो गया, लेकिन चली जाती है गहराई में। हमको भी गहराई में डूबना है, किनारे पर नहीं मिलेगा। गहराई में जो व्यक्ति डूबेगा, डुबकी लगाएगा, तो व्यक्ति को बोलते हैं लोग, भजन कीर्तन में भी आता कि मर्जी व्यास मोती प्राप्त कर सकता। कौन ऐसे हमने आराम से बैठ गया गादी लगाकर चेयर पर, ऐसे मोती मिलेगा? आपको हाथ में देगा तो आप फेंक देगा, आपको मालूम नहीं कि मोती है। आप बोलेंगे तो कंकर है। क्यों? पहचान। मोती की पहचान नहीं होगी तो क्या करेगा? तो मर्जी व्या होता है मोती प्राप्त कर सकता है। मनुष्यत्व प्राप्त करने के लिए एक काम करना पड़ेगा, कामो है प्रमाद से बाहर आना है। प्रमाद जहां तक व्यक्ति में है तां तक व्यक्ति शिथिल है, योग शिथिल है, उपयोग बेहोश है। योग में इतना प्रमाद है, ये प्रमाद की असर अपना परिणाम पर, भाव पर कितनी गहरी है। जैसे नक्षत्र की असर पानी पर होती है, और ये पानी किसी किसी असर बार में हो सकती है। अपना राग द्वेष, अपनी भीतर चलता राग द्वेष, और राग द्वेष से योग अशुभ हो जाता है, भाव अशुभ हो जाता है, और परिणाम बिल्कुल कैसा होता है, कैसा हो जाता है। तो परिणाम की जब शुद्धि होती है तभी अपना काम होता है। भाव तो शुभ अशुभ चलता है, दिवस में शुभ भाव भी थोड़ी क्षण आता है, ज़्यादा से ज़्यादा भाव व्यक्ति के विचारों अशुभ रहता है। नेगेटिव जितना है उतना भूतकाल का, भूतकाल का जो है सब नेगेटिव, भूतकाल को रटना वो सब नेगेटिव। फिर भूतकाल की सुखद घटना हो तो फिर क्या, दुखद घटना हो तो फिर क्या, रटना वो वर्तमान में राग द्वेष की वृद्धि करने का काम है। जो व्यक्ति वर्तमान में नहीं रटेगा तो व्यक्ति प्रतिबंधों से मुक्त होगा, और मुक्त जो व्यक्ति होगा तो कैसा काम होगा, कितना काम हो जाएगा, कहाँ तक पहुंच जाएगा वो। तो एक काम अपने को करना है, तो मर्जी व्या होता है मोती प्राप्त कर सकता है। अपने भीतर रत्न त्रयी है, तीन रत्न कितना सुंदर है, बाहर के जगत में एक रत्न कभी नहीं मिल सकता। हाँ, आपको कोहिनूर मिल सकता है, वो पत्थर है। कोई भी डायमंड हो, किसी भी प्रकार का डायमंड हो, वो सब पत्थर है। क्वालिटी अलग है, ये भी पत्थर है, सब पत्थर है, लेकिन क्वालिटी अलग। मार्बल मार्बल, लेकिन सब क्वालिटी अलग। ऐसे मनुष्य मनुष्य, लेकिन क्वालिटी अलग। सब चीज क्वालिटी होती है, क्वालिटी की कीमत होती है। फर्स्ट क्वालिटी होती है, उसकी कीमत कितनी होती है। ऐसे मनुष्य में भी है फर्स्ट क्वालिटी, तीर्थंकर परमात्मा फर्स्ट क्वालिटी, उनके जैसा कोई नहीं हो सकता। मनुष्यत्व, मनुष्य शरीर से तो हरदम होता है मनुष्य तो, लेकिन परमात्मा तीर्थंकर जैसी कोई क्वालिटी उस समय पर नहीं होती। दूसरा नंबर में गणधर, देखो क्वालिटी बदल गई, स्टेप बदल गया। तो ऐसी मनुष्य में बहुत बहुत प्रकार की क्वालिटी है। सम्यक दर्शन प्राप्त होने से सारी क्वालिटी बदल जाएगी, और व्यक्ति उसकी कैटेगरी बदल जाएगी, उसका भाव परिणाम सब कुछ बदल जाएगा। वो काम अपना है, और वर्तमान में ये काम शक्य संभवित है। तो अपने पास ये तीन रत्नों है, लेकिन भी बहुत गहराई में है। ये शरीर 6 फुट का, 7 फुट के हाथ, लेकिन उस शरीर में ये रत्न त्रय छिपा पड़ा है। डुबकी लगाना पड़ेगा, हिम्मत हो डुबकी लगा सकता। बैठा रहता है प्रमाद में, जीता है वो उसी से डुबकी नहीं लगती। जिसके भीतर भय होता है वो कभी डुबकी नहीं लगा सकता। पानी देखकर भागता है, भयभीत होता है। गद्दी तकिया पर बैठकर उसको
सेविंग सेकना है, होगा तो टेबल कुर्सी पर बैठकर उसको खाना पकाना सीखना है। खाना में पीएचडी हो जाएगा खाना पकाने, लेकिन किचन में नहीं जाएगा तो रोटी कैसे बनाना मालूम नहीं है। तो यहाँ पर ये मनुष्य जन्म अपने को मिला है, तो व्यक्ति जो जागेगा तो ये काम सब अपना शुरू हो जाएगा और व्यक्ति के भीतर से भय दूर हो जाएगा। भय जो दूर हो गया तो डुबकी लग जाएगी, इतना सशक्त हो जाए, इतनी क्षमता बढ़ जाएगी, इतना निर्भय हो जाएगा। निर्भय होता है निशंक होता है, निशंक होता है अभय हो जाता है। निशंक निर्भय अभय ऐसा ही व्यक्ति हो जाता है। किसी का भय, सबसे बड़ा भय जीव मात्र को मृत्यु का है, तो मृत्यु उसको सामने आ गई, देखा मृत्यु को देखा आ, तो मृत्यु झिझक जाती, मृत्यु खड़ी रह जाती। इतनी शक्ति व्यक्ति में है, लेकिन हम वो शक्ति को कभी जगाने के लिए तैयार नहीं हुआ। एक काम है अपना और ये अपने से होगा, हम जो जागे तो होगा, और जागने के बिना ही काम कभी किसी से हुआ ऐसी संभावना नहीं है। तो जागरण बहुत बहुत जरूरी है। और परवाधिराज परियोषण जैसी आप प्रतीक्षा कर रहे थे वो भी चला जाएगा, जो कोई निश्चित हुआ वो सब चला जाएगा, आना और जाना वो तो समय तो पसार हो ही रहा है। हम निश्चित करके ये तारीख है वो करना है, वो तारीख पर ये करना है, प्रोग्राम बनाना है, यहाँ जाना वो करना, वो भी चला जाता है। तो पर्योषण आया और पर्योषण चला भी जाएगा। अपने का काम, अपना काम करना है वो रह न जावे, अपना काम करना है। ये परवाधिराज पर्योषण पर्व कितना पवित्र दिवसों, वो पवित्र दिवसों में हमको हमारी आत्मा की पवित्रता महसूस करना है, अनुभव करना है कितना पवित्र है, कितना उत्तम है, कितना श्रेय है, कितना निर्मल है, उसको जितना बोलो इतना कम है। ऐसा है अपना आत्मा, ये देह मंदिर में विराजमान है, वो उसको अपने को उसका अनुभव करना है। ये अनुभव करने के लिए अपने को जागना है, जागेगा तो ये अनुभव हर व्यक्ति को हो सकता है। क्षण पहला कोई भी हो, कोई भी अवस्था में जागा, उसकी सारी अवस्था बदल जाएगी, भीतर से बदल जाएगा। वो बदलाव जागरण के सिवाय कभी शक्य संभवित नहीं है। और युवान जाग गया, ऐसे बैठे बैठे कोई जागेगा नहीं भाई। कैसा जाग गया, दादा की बात उसके हृदय में कैसी जच गई। अनपढ़ जैसा व्यक्ति लेकिन अनुभव कितना, पढ़ा लिखा पंडित होता है लेकिन जो उसके पास अनुभव नहीं होता तो कुछ नहीं होता। अनुभव ज्ञान बहुत बहुत जरूरी है, और अनुभव ज्ञान ही व्यक्ति को बचाता है, दूसरा कोई अपने को नहीं बचा सकता। कोई भी क्षण पर अपने पास जो अनुभव होगा तो अनुभव से हम बच जाएंगे। अनुभव हर क्षेत्र में अनुभव बहुत बहुत जरूरी है, कोई भी क्षेत्र हो। ये अनुभव, वो लड़का दादा की बात इतना होश से सुनने लगा कि उसका एक एक शब्द क्या है और उसका अनुभव क्या है। जब दादा खुश होता तब इतनी सुंदर बातों करता उसके सामने कि तू रुक गया, किस लिए रुक गया, तो आया था एक घंटा के लिए और फिर रुक गया, और तेरा पप्पा को तैने बोल दिया कि मैं बॉम्बे भी आना नहीं मांगता हूँ, अमेरिका तो बंद हो गया, बॉम्बे में ही नहीं आना। तो तेरा इरादा क्या है, तुम क्या करना चाहते। मैं कुछ करना नहीं चाहता, मैं सिर्फ आपकी सेवा में रहना मांगता हूं। आपकी सेवा का जो मुझे मौका मिला है, मुझे ख्याल आ गया, मुझे समझ आ गई कि आपके पास जो है वो बॉम्बे में नहीं है, अमेरिका में नहीं है, आपके पास इतना है खजाना, ये खजाना मुझे मिल रहा है। कैसा पात्र हुआ, कैसा व्यक्ति तैयार हो गया। दादा की बात सुनकर निश्चित कर दिया कि ये सब किस लिए, दौड़ा दौड़ी भाग नाश
अपना काम करना है, मनुष्यत्व प्राप्त करना है और उसी से आगे चलकर हमारा कल्याण भी हो और दूसरों का भी कैसे कल्याण हो ये काम करना। कैसा भाव, कहाँ से कहाँ कैसा भाव व्यक्ति का बदल जाता है, ऐसी सेवा करता। कोई इच्छा नहीं, कोई अपेक्षा नहीं, कोई मांग नहीं, इतनी स्वस्थता से उसी पास रहो जो खजाना हो कैसे मिले। दादा जो जो बोला वो लिखता नहीं है, भीतर में लिख लेता था, लिखा पढ़ा तो सब निमित्त के अभाव में रहता, लिखा हुआ किताब में रह जाता है, निमित्त तो उसको पकड़ लेता है, गर्दन से जान ले लेता है निमित्त, एक क्षण में भाव प्राण को खत्म कर देता है। कोई भी निमित्त आए अपना भाव प्राण को खत्म करता है। तो जो व्यक्ति के भीतर में लिखा गया, भीतर में टंकुत किरण हो गया, तो वो व्यक्ति निमित्त आने पर वो व्यक्ति बच सकता है। पढ़ा लिखा, ये पढ़े लिखने की कोई बात नहीं है, सुनी सुनाई बात नहीं, अनुभव की बात है। अनुभव गरज गांठ है, विद्या पाठ है। बाहर गया क्या है, शोरूम में गया, बहुत चीज अच्छी है, बटवा खोला, पैसा नहीं है, क्या करें, लेना है, भाव हो गया, पैसा पास में नहीं होगा तो क्या करेगा, गरज गांठे पास में है, बटवा आ गया, पॉकेट आ गया, गरज गांठे हो तो खोलकर उस समय पर व्यक्ति जो उसकी लेने की इच्छा हुई वो ले सकता। विद्या पाठ है, पट्टा पर बैठा और भूल जाता तो क्या होता, तो क्या होता है, बोलना हो कुछ बोल देता है कुछ, जो वक्ता बोलता है वो बात धीरे धीरे कम होती है, क्यों, ये तो ये सगवड़ है, सुविधा है, इसलिए नीचे बहुत लोगों हो 1,000, 2,000, 5,000 ऐसे लोग ज्यादा ज्यादा जैसे होता है, वक्ता का आवाज कम होता चला जाता, लोग बैठा है वो लोग जो सही अर्थ में सुनेगा तो आवाज उसको रोक रहा है, आवाज को पकड़ रहा है, इसलिए उसकी जाने की गति, उसकी गति कम होती है, रुकावट आई ना, वो पकड़ने लगा, सुनने लगा, पकड़ने लगा, ऊपर से चला जाओ तो कोई वांदा नहीं। तो आवाज, आवाज पुद्गल है, शब्द पुद्गल है, ये पकड़ता है ना, पकड़ा जाता है वो सब पुद्गल, कोई भी यंत्र से कोई भी निमित्तों से जो पकड़ता है सब पुद्गल, आत्मा कभी पकड़ में नहीं आती। आत्मा 10 प्राणों से, कोई मशीन से, कोई कोई भी चीजों से एक्सरे लेता ना, जब कोई तकलीफ होती तो डॉक्टर एक्सरे लेता, फोटो तो बहुत देखा, आप कैमरा है आपके पास है फोन में, उससे तो शरीर का बाहर का दीदार जो हो वो आता है, लेकिन एक्सरे क्या लेता है, देखो बाहर का कोई नहीं आता, अंदर में जो हड्डी है कहाँ तक पहुंच जाता है वो कैसा है, ये हड्डी में कहाँ क्या तकलीफ है, किस प्रकार की तकलीफ है वो दिखाता है, लेकिन आत्मा एक्सरे में आता है, सोनोग्राफी में आता है, तो किस में आता है, अनुभव के बिना आत्मा कभी कोई यंत्र से, कोई दृष्टि से, 10 प्राणों से कभी पकड़ा नहीं जाएगा। आत्मा अरूपी है, रूपी पकड़ा जाता है, अरूपी अनुभव होता है, बोधि हो गया, अनुभव होगा, महसूस होगा कि हाँ ऐसा हो जाए, मगन हो जाएगा, सब बदल जाएगा, सारी प्रकृति बदल जाएगी, वो उसका अनुभव है। और व्यक्ति जब आगे बढ़ता है और जो जो प्रकृति का उपशम क्षय उपशम क्षय होता है, तभी तो क्या पूछना, कैसी उसकी अवस्था अंतर अवस्था हो जाती है, तो अनुभव है। लेकिन जब पूर्ण ज्ञान होता है तब प्रत्यक्ष हो जाता है। पूर्ण ज्ञान के बिना आत्मा कभी प्रत्यक्ष नहीं है, ज्ञान से, केवल ज्ञान से प्रत्यक्ष है आत्मा, 4 ज्ञान तक आत्मा प्रत्यक्ष नहीं है और हो नहीं सकता,
केवल ज्ञान जब प्राप्त होता है, परमात्मा जब हो जाता है, तब स्वयं को आत्मा भी प्रत्यक्ष और जगत के जीवों का आत्मा भी प्रत्यक्ष हो जाता है। उसके भीतर क्या चल रहा है वो सब वो जानता है, देखता है। देखना, दर्शन, जानना, ज्ञान, एक जीव की नेत्रली अवस्था है और ये पूर्ण हो जाता तो परमात्मा हो जाता। अभी हम देखते हैं आँख से, माध्यम है देखने का आँख, लेकिन जब ज्ञान होता है पूर्ण तब सब अंग से देखता है, सर्व अंग से सुनता है। वो समय पर मन, बुद्धि, इंद्रियों किसी की जरूरत नहीं रहती है, इसलिए वो योगातीत बोला जाता है। योग की मन, वचन, काया किसी की जरूरत नहीं रहती, सब माध्यम छूट गया। देखो जब पूर्ण होता है तब आत्मा कैसा हो जाता है। श्रीफल देखा है, श्रीफल नालियर कैसा होता है, बनाता है चटनी नहीं बनाते, इडली इडली चटनी तो प्रख्यात ही यहाँ होता है ना चटनी, उसमें नालियर का ही उपयोग ज्यादा है। तो क्या है, आप लेने को जाए तो भैया क्या करते, कोई भी जाए तो क्यों, देखो आवाज से मालूम हो जाता कि नालियर बोधा है कि सही है। आवाज से खबर हो जाती, तो पानी जो अंदर से आवाज आती है तो व्यक्ति बोलता कि अच्छा है, और वो पानी नालियर में जो ज़्यादा समय रहता तो सूख जाता है समय जाने पर, फिर नालियर पर कितना ज़्यादा छिलका होता है, कितना थूल, फिर काचली, फिर नालियर का गोटा। वो पानी जब सूख गया समय आने पर जो आप ऐसे करेगा तो वो गोटा अंदर में रहा हुआ गोटा वो अलग आवाज़ देगा, आपको मूल समझ में आ गया कि नालियर गड़गड़िया। बोलते ना आप क्या बोलते हैं, किसको, प्रकृति को पकड़ा ना, अपनी प्रकृति को गड़गड़िया पकड़ा दो तो प्रकृति साहब नदारद चली जाएगी, लेकिन आप वो काम नहीं कर सकते। तब जो सूख गया पानी तब वो खोलेगा, जो गीला खोलता है तो खोलने के लिए उसमें मशीन लगाना पड़ता है, छुरी लगानी पड़ती है, तब वो काटली से कोपरा अलग होता, उससे बिना अलग नहीं होता। जब वो नालियर का गोटा सूख गया, अलग हो गया और खोलेगा तो अंदर से गोटा बाहर आएगा। ऐसा क्यों हो गया, बराबर कैसा आप समझ गए, हाँ कैसा समझ गए आप कैसे समझ गया, सब समझ गए कि पानी सूख गया तो गोड़ा अपनी भीतर वही है, मालूम है अपनी भीतर वही चल रहा है। ये राग देश का पानी भरा है उसमें है आत्मा गोटा जैसा, लेकिन कार्मण काटले के साथ ये कार्मण शरीर है, तेजस कार्मण शरीर, ये शरीर जब छूट जाता दूसरे जन्म लेता है तब तेजस कार्मण शरीर साथ में चलता है, लेकिन जब वो कार्मण शरीर से गोला आत्मा अलग हो गया तभी कार्मण तेज सब शरीर इधर रह जाता, तब आत्मा शुद्ध देख ली जाती। तो अपने भीतर राग द्वेष का पानी भरा है, ये छिलका है, ये छिलका है, अंदर में कार्मण शरीर है उसमें आत्मा का, और कोपरा जब बाहर उसके फिर लाल अपनी चमड़ी से भी पतली त्वचा होती है। देखा है, कहाँ देखा है, कहाँ देखते हो, खाते हो, देखते कहाँ, उसके पर एकदम बारीक चमड़ी से भी पतली बारीक त्वचा होती, वो खोल दो क्या होता है, वाइट सफेद, कैसा है, कितना आवरण पार करने के बाद वो सफेद अंदर रहा हुआ गोटा अपने को मिलता है। तो ऐसे अपने भीतर में ये छिलका है, फिर कार्मण शरीर है, फिर राग द्वेष भरा है, ये राग द्वेष का पानी जिसका सूख गया गोटा अलग हो गया, खोल दिया छिलका तो भीतर से ये सफेद गोटा आत्मा अनुभव करना है। ये दिवसों है,
ये पर्वाधिराज पर्योषण पर्व इसलिए पधारे हैं अपने को अपना अनुभव करने के लिए, लेकिन हम लौकिक मान्यता के मुताबिक जो पसार हो जाए तो अपना जीवन का देवसो पसार हो जाएगा, हमको जो प्राप्त करना है ऐसा रह जाएगा। हमको काम करना है, अपना काम करना है, अपने के लिए जागना है। और युवान जाग गया, मनुष्यत्व प्राप्त हो गया। दादा की एक एक बात इतनी भाव से सुनता, पात्र हो गया। दादा ने क्या किस लिए रुक गया, तो आपने ही बोला ना कि सब जो तू कर रहा है किस लिए करना, तो एंड तो मैंने दिखा दिया, एंड तो हम सभी का वो ही है, तो फिर ये झंझट किस लिए करना। आपकी सेवा में मैं रह जाऊं तो मुझे कैसा प्राप्त होगा, वो कभी नाच नहीं पाएगा, वो कभी कोई ले नहीं सकेगा। ऐसी चीज है आपके पास और मुझे ध्यान में आ गई है, पर आपके पास जो चीज है इतनी अद्भुत है कि ओ मेरी योग्यता ऐसी जो हो जाएगी तो सचमुच मुझे प्राप्त हो जाएगा। दादा उसकी जवाब सुनकर इतना खुश हो गया। अभी पोता का संबंध नहीं रहा, अभी संबंध बदल गया। कैसा है, अभी तक पोता का संबंध था, अभी तक दादा का संबंध था, अभी गुरु शिष्य का संबंध हो गया। कैसा होता, दादा को गुरु के स्थान पर रख दिया और खुद शिष्य बन गया। ऐसा भी नहीं, इसी आज्ञा का पालन, उसको तो कोई जरूरत भी नहीं थी, उसको कोई बहुत से बहुत कम जरूरत, और बोलना तो कभी कोई बहुत बहुत ऐसी चीज हो तो एक शब्द बोले 24 घंटा में, साथ में रहकर उसको जो जो जरूरत हो सेवा की वो सब सेवा करता था। खाना पकाना सीख गया, सुंदर खाना पकाता, दादा दादी को खाना खिलाता प्रेम से, जो उसकी रुचि हो रुचि के अनुरूप सब रोज रोज खाना बनाकर उसको खिलाता। दोनों इतना खुश हो गया, इतना खुश हो गया कि बेटा अपना ये पोता, दादी के मन में तो अभी पोता था, दादा के मन में तो निश्चित हो गया कि आत्मकल्याण उसका हो गया, हो जाएगा नहीं हो गया। ऐसा भाव, ऐसा भी नहीं, उसी साथ सब धार्मिक अनुष्ठान में जुड़ गया। मालूम हो लगा कि सामा क्या चीज है, सामायिक क्या चीज, सामायिक सामायिक है, पुणिया के भी सामायिक थे ना, उस समय पे दूसरे लोग भी सामायिक करते नहीं होंगे, जो पुणिया करता था तो दूसरे आप भी करते ना, आप भी करते तो पुणिया श्रावक, राजग्रह में तो एक दो श्रावक थोड़ा था, हजारों श्रावक था महावीर का, तो पुणिया के भी श्रावक थे, सामायिक थी, दूसरे लोग जो करता होंगे उसके भी सामायिक है, आप लोग करते हैं वो भी सामायिक है, विधि तो वही है, उसमें कोई भी फेर नहीं है। बदल फेर फार कहाँ हुआ, क्यों, साधन वही है, मनुष्य जन्म भी साधन, सामायिक भी साधन, जो अनुष्ठान क्रियाएं जो आप लोग करते हैं वो सब साधन है, यम नियम व्रत जप तप वो जो करते हैं वो साधन, साधन के पीछे क्या है, वो साधन के साथ एक रूप नहीं होना, साधन से साध्य तक पहुंचना है, वो अपना लक्ष्य होना, ये अपना भाव होना, तो साधन का हमको सही उपयोग तभी होगा, हम जो साधन स्वीकारे उसमें अपना मन को रहना, मन जो उसमें रहेगा तो उपयोग जागेगा, और जो मन भाग गया बुद्ध भावी में तो उपयोग जागेगा नहीं, और उपयोग नहीं जागेगा तो सामायिक सही होगी नहीं, सही सामायिक। दादा रोज सामायिक करता था, पास में बैठता था वो भी करता था, इस सामायिक के भावों में वो इतना डूबा, इतना डूबा। दादा भी वही काम करता था, दो ही काम, स्वाध्याय और ध्यान, दूसरा काम नहीं। छोटा ही गांव, कोई आना नहीं, कोई जाना नहीं, लेना नहीं देना नहीं, वो तो उम्र लायक था बूढ़ा, लेकिन वो तो युवान तरबराट, तो अभी उसको कोई बाहर जाने का भाव नहीं होता था।
आके थोड़ा लटार तो मार दो, ऐसा भी भाव नहीं। बोलते हैं कि फादर तक तो जाओ, क्या फादर में देखा है कुछ? फादर तो परदेश थया, उम्र थया डूंगर, बुढ़ापा ऐसा आ गया, एक उम्रा से पार करना हो तो पैर नहीं उठता है, तो फादर तो परदेश हो जाता, गांव के एंड पर जाना तो कितना तकलीफ वाला होता। ये जब आता ना बुढ़ापा तब मालूम होता। पूछो हिंदू बहन को, बहुत भागती थी, बहुत भागती थी, अभी बैठ गई, मजबूरी से बैठ गई, क्या करें? पैर रुक गया, अप्रयोजन बुद्ध कितना भागा, सभी का ऐसा है। अप्रयोजन भूत जहाँ तक हमेशा भागेगा तहाँ तक अपनी क्या हालत होगी? जब बुढ़ापा आएगा, शरीर की क्षमता खो जाएगी, तब फिर जो जागेगा नहीं तो इस शरीर उसको आर्त रुद्र ध्यान का माध्यम बन जाएगा ये शरीर। क्यों लगा है ना? और दर्द आया तो फिर जो जागा नहीं तो इस शरीर के माध्यम से व्यक्ति को राग द्वेष ज्यादा होगा, और स्वीकारेगा, जागरण होगा तो स्वीकार होगा, स्वीकार होगा तो बाहर आ जाएगा। ये बुड्ढा एकदम स्वस्थ, कोई तकलीफ नहीं, आंख नाक कान सब सलामत। क्यों? अप्रयोजन भूत खर्चा नहीं करता था, समय शक्ति और साधन तीनों प्रयोजन भूत में ही काम करता था। अपनी ननानु टका सारी शक्ति साधन और समय अप्रयोजनभूत अवस्था में खर्चा हो जाता है। उसमें समय सबसे कीमती समय ननानु टका जीवों का अप्रयोजनभूत में, कला घंटा 24 घंटा नहीं, जीवन सारा व्यक्ति को ऐसे पसार अप्रयोजनभूत प्रवृत्तियों में पसार हो जाता। क्या उपलब्धि होगा, कैसे मिलेगा, मनुष्यत्व कैसे प्राप्त होगा? जहां तक हम अप्रयोजन भूत से नहीं बचेंगे त्यां तक क्या काम होगा? इसमें लगा रहेगा, समय शक्ति और साधन का खर्चा वहां हो जाएगा, फिर बैठेगा ध्यान में तो क्या होगा? ध्यान बैठने की क्षमता नहीं है, भीतर में देखने के लिए तैयार नहीं है, मन भाग जाता है तो क्या करेगा? नींद आ जाएगी। देखो आया प्रमाद, प्रमाद इतना सघन होता है, बेहोशी के सद्भाव में प्रमाद ही प्रमाद होता है, और जब होश प्रकट होता तो प्रमाद कम होता, जितना होश प्रकट होता है इतना प्रमाद कम होता। साधक को नहीं सभी को प्रमाद भयंकर चीज है, शत्रु है, प्रमाद शत्रु है, लेकिन हमको प्रमाद मित्र लगता है, प्रमाद मित्र लगता है, और मित्र जहां तक है तहां तक व्यक्ति उसको कैसे छोड़े? शत्रु बनाना तो मित्र बनाना पड़ेगा, मित्र हो ही शत्रु होता है, निश्चित है ऐसा। जिसके साथ मित्रता होती वहां शत्रुता होती, जिसके साथ मित्रता ही नहीं तो शत्रुता कैसे होती? तो राग द्वेष के साथ कैसी मैत्री है अपनी, शरीर के साथ कैसा है, वो मैत्री बनाई है, लेकिन जब अस्वस्थ होता है तब क्या लगता है? शरीर अस्वस्थ हो गया, उसकी क्षमता समाप्त हो गई, तब ये शरीर क्या लगता? बोझा लगता, दुखी बनाता व्यक्ति को, आर्त रुद्र ध्यान बढ़ाता। देखो बंधन हो गया ये शरीर, इतना शरीर का लगाव व्यक्ति को बंधन रूप हो जाता है, और ज्यादा से ज्यादा लगाव जीवों को शरीर का, फिर संपत्ति, फिर संतति। जब व्यक्ति का ये लगाव छूट जाएगा तो सब लगाव छूट जाएगा और व्यक्ति निस्संग हो जाएगा। इसी समय को दादा और पोता ऐसी समय करता था, ऐसा भाव से करता था स्वाध्याय और ध्यान, बैठ जाता, देखता भीतर में क्या चल रहा है, अपने मन में क्या चल रहा है वो देखना, और ध्यान ऐसी समय, ऐसी समय, और सब घर का काम इतनी समता और इतनी धीरज से वो काम करता, कोई उतावलापना नहीं, सब काम घर का ए टू जेड जो काम होता है सब खुद करता है वो लड़का, कोई नौकर चाकर नहीं, कोई ऐसी बाहर की व्यवस्था नहीं, इलेक्ट्रिक लाइट नहीं, कुछ नहीं, तो भी इतना सुंदर घर को रखता था, लेकिन इतनी समता धीरज के साथ काम करता था। वो दादा दादी देखता था उसको,
कि लड़का क्या बोलना, उसको ऐसे क्या भाव हो गया कि यहां रुक गया। दादी बोलते कि कभी कभी बोल देते उसको, बुढ़िया को होता है ऐसा कि तू तो तेरा पप्पा बुलाता तो जाने बॉम्बे। मैंने निश्चित कर दिया है कि बॉम्बे जाना नहीं है, आपके पास रहना है, आपकी जहाँ तक दोनों की हयाती है तहाँ तक मैं एक गांव कभी नहीं छोड़ूंगा, एक घर नहीं छोड़ूंगा। क्या हो गया? बहुत समझाया, सभी ने समझाया, दादा दादी ने भी समझाया, तो फिर उसका संकल्प जो इतना दृढ़ संकल्प था और ऐसी सेवा कर रहा था, भाव से सेवा कर रहा था। कभी भी दादा को कोई सर्दी जुकाम हो जाए तो भी उसका जो काम इच्छा काम करता, बीमारी देखो जब व्यक्ति मन से स्वस्थ हो जाता है तो बीमारी चली जाती है। 80-90% बीमारी जीवों को मन से है, और मन जो स्वस्थ हो गया तो बीमारी हो तो भी चली जाती है, ऐसा भी है, ऐसा भी देखा है हमने। मन जिसका बिल्कुल स्वस्थ हो गया तो बीमारी दूर हो जाती है, मन पर लिया और रटने लगा बीमारी का गुणाकार होगा, साथ में राग द्वेष का गुणाकार, कर्म का गुणाकार, सब गुणाकार। लेकिन जो व्यक्ति जागा और स्वीकार हो गया कि बराबर है मैं स्वस्थ हूँ, ऐसा जो व्यक्ति के मन में आ गई बात, तो सचमुच व्यक्ति स्वस्थ रहता है, कोई तकलीफ नहीं कर सकता। कोई भी छोटी मोटी अवस्था उसकी हो जाए दादा की, तो इतना वो काम करता था, उसको छोड़ता नहीं था, जो हो उसके बिस्तर के पास बैठा रहता, रात भर उसकी बाजू में सोता, और जो कुछ काम हो, लेकिन उसको काम भी नहीं था। देखो कैसा है, जो ऐसी सेवा करने के लिए तैयार हो गया तो उसको कोई सेवा जरूर भी नहीं थी, कैसा होता। तो फिर उसके भीतर में ऐसा हरदम रहता था कि ए दादा दादी तो सचमुच ये मनुष्य शरीर है, लेकिन उसके भीतर में कुछ अलग चीज है, दोनों में अलग चीज है, एक कोई अलग माटी का मानवी है। होशियार था, बुद्धिशाली था, सब समझ सकता था कि क्या है कैसा है। सेवा, इतनी सेवा भाव से कर रहा था, रात दिन सेवा कर रहा था, कोई भी काम हो, कभी ऐसा मन में भी नहीं होता कि मैं कैसे कर सकता हूँ, ऐसा भाव में दुगुनसा छूट गई, भीतर से दुगुनसा दूर हो गई, ऐसा भाव से काम करता था। बुढ़ा की उम्र तो बहुत बड़ी थी, बीमारी थोड़ी आई, बूढ़ा बोला कि मुझे एक घर से जब ये बॉडी डेट हो जाए तब निकालना, उसके पहले निकालना नहीं, कोई सिटी में कोई हॉस्पिटल में मुझे ले नहीं जाना, कोई हॉस्पिटल डॉक्टर को यहाँ बुलाना भी नहीं। लड़का को बोल दिया उसके, कदाच मैं बेहोश हो जाऊँ, ऐसी परिस्थिति आ जावे शरीर की, तो फिर याद रखना हॉस्पिटल नहीं ले जाना, जो होना इधर होगा, मुझे जीने की इच्छा नहीं है, मृत्यु का भय नहीं है। कैसा बुढ़ा, जो होगा बराबर होगा। अस्वस्थता शरीर की तो छोटी मोटी हर व्यक्ति को आती है और ये चली भी जाती है, शिकार होता, और आयुष का बल हो तो कोई तकलीफ भी नहीं होती। आयुष बल हो तो छोटी सी चीजों से, मामूली इलाज से भी व्यक्ति स्वस्थ हो जाता है। आयुष बल होना, बैलेंस में आयुष है तो सब कुछ होगा, और बैलेंस में आयुष पूरा हो गया तो आप कुछ भी उपाय करो तो भी कुछ अब एक काम होना ये संभवित नहीं, आयुष टूट गया खला। असंख्यं जीवीय मापमाए, टूटा हुआ आयुष कभी सांध नहीं सकता, कुछ नहीं होता, धागा संधाता, धागा को गांठ लगाता, लेकिन गांठ लगी हुई धागा कभी पास नहीं होता, इटक जाता, रुक जाता, सोई से काम करते ना, कभी धागा टूट जाता तो गांठ लगाते, लेकिन वो तो गांठ पास नहीं होती, कपड़ा से के सोई से गांठ पास नहीं होती। ऐसे अपने भीतर जहाँ तक एक गांठ है तहाँ तक व्यक्ति एक चतुर्गसी से पास नहीं होगा। ये आयुष धागा है, आयुष धागा है, और टूट गया तो कोई सांधने वाला,
कोई है नहीं, कोई नहीं समझेगा, डॉक्टर भी नहीं। जो डॉक्टर दूसरों की ट्रीटमेंट करता है, वो डॉक्टर का भी आयुष जब पूरा होता तो उसको भी चल बचना होता है, वो कोई रह नहीं सकता। तो ये धागा, आयुष्य धागा है, उसके गांठ पास नहीं होगी। जो व्यक्ति स्वस्थ रहेगा तो चतुर्गति से पास हो जाएगा, और व्यक्ति को जो अनुभव करना है अनुभव हो जाएगा। ये चार गति मनुष्य देव नारक तिरियन अनंत काल से जीव अपना घूम रहा है, उसी से बाहर निकलने लिए अपने को मौका मिला, समय पूरा हो गया। कैसा भागता है समय, ऐसी सेवा करा। वो लड़की कैसी लड़की, कैसी भाई, दोनों परिवार को उज्जवल बनाती है लड़की, माँ बाप का और ससुर पक्ष दोनों का। ऐसी विनय, ऐसी समता, ऐसी धीरज जिसके भीतर होती है, ऐसा संस्कार धर्म का जिसके पास संस्कार है, एक ठूल संस्कार होता तो भी कहाँ पहुँच जाती, और लक्ष्य होता तो पूछना ही क्या होता। इस संस्कार के साथ स्वरूप का लक्ष्य और जागरण साक्षी भाव की जो रुचि बढ़ गई तो व्यक्ति को कैसा काम देता है, कैसा काम होता है, दोनों परिवार को उज्जवल बना देता है। ससुर तो उसकी बार फिदा हो गया, ऐसा काम तू करती है, ऐसा तेरे पास समता कितने, मैं तो बुढ़ा हो गया तो भी मेरे पास इतनी समता नहीं है। देखो जब व्यक्ति जागता है तब गुणों देखने में आता है। द्वेष होता है तो व्यक्ति को सद्गुण दुर्गुण देखने में आता है, राग होता है जिसकी ओर वहां दुर्गुण हो तो भी सद्गुण देखने में आता है। ये चश्मा उतारना पड़ेगा किसका, राग द्वेष का चश्मा लगाकर आप देखोगे तो बिल्कुल विकृत देखने में आएगा। ये राग द्वेष का चश्मा का नंबर बढ़ रहा है, जितना व्यक्ति रटेगा इतना नंबर बढ़ेगा। कभी कभी ऐसा देखने में आता है, इतना कांच व्यक्ति को 12, 15, 14, 15, 20 नंबर तक पहुंच जाता तो कांच कितना, वो कांच चश्मा उतार कर देखे तो कुछ नहीं देख सकता। तो हमको भी नंबर आया है, आया है प्लस के माइनस, क्या नंबर है, सभी को नंबर है। ये नंबर नहीं पूछता हूं, ये तो है ही, चश्मा लगाया गोल्डन फेम का, लेकिन अपने भीतर नंबर है। ये राग द्वेष जितना बढ़ता है इतना नंबर, इतना अपने को विकृत देखने में आएगा, और जो राग द्वेष कम होगा तो अपना नंबर नॉर्मल हो जाएगा। जिसका राग द्वेष नॉर्मल हो गया वो व्यक्ति का चश्मा का नंबर भीतर का, तो चक्षु चर्म चक्षु भी इतना सुंदर हो जाएगा, निरोगी हो जाएगा, दर्द हो तो भी चला जाएगा। ऐसा ही राग द्वेष का नंबर, तो ये राग द्वेष का नंबर तभी उतरेगा, उसका उतरेगा जब व्यक्ति जागेगा। वो बूढ़ा जाग गया, वह की प्रत्ये बेटी का भाव हो गया, अभी तक द्वेष चलता था उसके और ऐसा भाव हो गया, ऐसा भाव हो गया कि तू तो हमारा घर की लक्ष्मी हो। देखो जब भाव होता तो क्या शब्द आता है, और द्वेष होता तो क्या बोलता है। हमारा घर को तेने उज्जवल बना दिया, सभी मेम्बरों को तेने कैसा संभाला, कैसा तू काम कर रही हो, कोई बोलना नहीं कुछ, किसी के पूछे तो जवाब नहीं दे, जवाब नहीं, जो काम हो बराबर समय सर सब काम तैयार रेडी, जो जो कोई भी चाहता घर में वो सब के लिए तैयार थी। एक ससुर उसकी ओर ऐसा भाव जगा, इतना भाव जगा, फिर सासू भी बदलने लगी धीरे धीरे। उसके भीतर में वही था कि एक व्यक्ति को मैं जो ऊपर उठा लो तो सारा घर बदल जाएगा, उसका लक्ष्य वही था, उसका निशान वो था कि बुढ़ा को समझाना है, उसको ऊपर उठाना है। वो सभी की जड़ है, ये घर की जड़ जो हो तो वो है, वो जो बराबर हो जाएगा तो इतना सुंदर काम होगा, इतना सुंदर काम होगा कि सब मेम्बरों उसकी ओर कितना भाव से देखेंगे, कैसा भाव हो जाएगा। तो बूढ़ा ऐसा भाव, ऐसा भाव, पहले ही खाना पकाती थी, अभी भी खाना पकाती है, और पिरस्ती भी थी, लेकिन जब बूढ़ा को जब पिरस्ती तो बूढ़ा देखता कि क्या खाना बनाया, कितना सुंदर बनाया, वही व्यक्ति वही खाने वाला वही बनाने वाला, तो फिर अभी भाव बदल गया तो सब बदल जाता है। अपना जीवन को अपने को बदलना हो तो हम हमारा भाव को बदले, और भाव बदलेगा तो भाव खत्म हो जाएगा,
भाव, ऐसा भाव जो अपने भीतर प्रकट होगा तो भाव खत्म हो जाएगा। यहाँ तक अपने को पहुँचना है, अपना समय पूरा हो रहा है, अपना काम करना है। ये जागरण पर्वाधि राज पर्योषण पर्व, इतना पवित्र हो जाओ, इतना पवित्र हो जाकर अपने भीतर में राग द्वेष, ऐसा राग द्वेष मंद मंद तम मंतर जो हो जाएगा तो भी आपके भीतर में भाव का फुवारा फुवारा बाहर आएगा, भाव का भाव विभोर हो जाएंगे। इतना भाव आपके भीतर चलेगा कि आप भी देखेंगे कि ये भाव इतना सुंदर भाव ये कभी नहीं होता था, लेकिन ये राग द्वेष जहाँ तक होगा तहाँ तक ये भाव भी विपरीत होता है। राग द्वेष जैसे मंद होता है तो भाव शुभ होता है, राग द्वेष तेज होता है तो भाव अशुभ होता है, और राग द्वेष से ऊपर उठ गया तो वितराग होता है। अपना स्वभाव वितरागता है, अपने को वहाँ तक पहुँचना है, वो अपना लक्ष्य है, वो अपना लक्ष्य बिंदु है। वहाँ तक पहुँचने के लिए व्यक्ति वर्तमान में जागे। सभी का मंगल, सभी का कल्याण, सभी का परम श्रेय। आदिकाल सुबह व्याख्यान अपना समय से समय पर रहना, नीचे कम्युनिटी हॉल में व्याख्यान रहेगा, 8 दिन वहीं पर व्याख्यान रहेगा, और शाम को समत्सरी का प्रतिक्रमण भी वहाँ पर रहेगा नीचे के हॉल में। और रोज करना हो तो 2-5 जो हो वो तो आप व्यवस्था कर ले। तो ये अपना जीवन का मंगल रूप दिवसों है, कल्याण रूप दिवसों है। ये दिवसों में अपने को अपना मंगल रूप बनाना है, अपना जीवन को कल्याण रूप बनाना है, श्रेय रूप बनाना है। इसलिए हम सब प्रवृत्तियों गौण बनाकर हम आध्यात्मिक क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा अपना समय और शक्ति लगाएं। इसी शुभ मंगल भावना विशेष भाव के अवसर पर चतारी मंगलंग हरियंदा मंगलंग धाम मंगलंग सौ मंगलंग।